माय नेम इज यस। आज हम लोग जा रहे हैं फिर से पंछी लिए और गज में लेके आए अपना स्कूटर। तो बस आज आप मत समझो कि इस बार में हम लोग सैंडविचेस खाने आए हैं, नहीं, इस बार हम लोग घूमने आए हैं। तो मैंने सिर्फ आपको एक बेकरी का दिखाया था सिर्फ अभी, आज हम लोग पूरे में घूमेंगे। तो अभी हम लोग जा रहे हैं, ये रहा हमारा पंछी और ये देखो सामने का व्यू। ओह माय गॉड, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पंछी है। यहाँ पे पार्किंग भी नहीं है, पार्किंग तो पीछे निकलती पर नो प्रॉब्लम, यहाँ पे हम लोग पार्क करेंगे। जीते वाले इतना बड़ा स्कूटर, आ जाओ। आज हम लोग अपनी ऐसे वॉच ठीक करवाने लेके जा रहे हैं, ये वाली, क्योंकि आपको ऐसे बहुत से लोग करेंगे क्यों, क्योंकि मैं ट्यूशन जाता हूँ इसलिए को ऐसे ही कॉल करना होता है। तो या तो बिल्कुल जस्ट हमारे सामने ही है गैलरिया, तो हमें वहीं जाना है। हम लोग बहुत बड़ा ट्रोल हो गए, हम लोग उधर की तरफ चले गए तो हमें 10 घंटा यहाँ हमें उधर चले गए, हमें आना था इधर। तो अब हमें बहुत टाइम लगा है जाने में। तो ये जो खटर फटर आवाज आई उसको इग्नोर करना। तो अब यहाँ से गया हमें ऊपर जाना है। यस, स्पीड रनर ड्रीम प्रो, ठीक क्या होता है। तो अब हम लोग यहाँ पे आए हैं गैलरी, यहाँ पे है मेडिकल की शॉप, यहाँ पे है सलून और यहाँ पे सब कुछ है यहाँ पर। तो ये हम लोग यहाँ पे वॉच ठीक करवाने आए हैं, तो करते हैं यहाँ पे भी भाई का हम लोग वॉच ठीक करवा रहे हैं। नहीं, ये जैक मोबाइल वाला ही है। हाँ। तो या तो अभी हम लोग ठीक करवा रहे हैं। तो व्यू देखो यहाँ से, वो रही हमारी गाड़ी सामने, नहीं दिख रहा होगा पर मेरे को दिख रहा है। और भाई साहब आईफोन का कवर, ओह माय गॉड, क्या क्या चीज़ें डिसअपॉइंटमेंट के साथ। तो हमारी घड़ी वो नहीं होगी, वो कल ही होगी, क्योंकि आज जो भैया होने वाले थे वो नहीं हैं, पता नहीं क्यों नहीं है यार। तो या तो इसलिए अब हम दोबारा जाएंगे, थोड़े से स्कूटर से चक्कर मारेंगे और फिर घर आएंगे, फिर व्लॉग बनाएंगे। पर किस काम के लिए आए थे? हम लोग वॉच ठीक करवाने थे। तो ये देख सकते हैं आप गाइस, जिस चीज़ के आए थे वो शॉप बंद किया। तो अब क्या नहीं क्या हमें वो फिगर आउट करना है। और एक मैंने अभी नोटिस करा है गाइस, कि गाइस यहाँ पे नानू घूम रहे हैं। मैंने जब निकला था यहाँ से तो गाइस मैंने कहा यहाँ पे गाइस यहीं कहीं मैंने नानू ढूंढ रहे थे। तो गाइस पता नहीं गाइस, अब गाइस देखते हैं, हम लोग गाइस फिगर आउट करवाते हैं गाइस। आपको जब वो
फ्रेश और स्ट्रॉबेरी। चलो एक बार कन्विंस कर, मेरे पापा थोड़ा सा कन्विंस करता हूँ। पापू, हाँ पापू, मेरे को भूख लग रही है, मेरे को कुछ खिला दो ना वहाँ पर। अभी हैंड वॉश नहीं है ओके। और अभी रेस्टोरेंट में भीड़ भी बहुत है। तो मतलब नहीं, अभी के लिए नहीं। तो गाइस बहुत ही बैड लक हुआ, मतलब पापा ने कन्विंस कर दिया, वो ना कह दिया क्योंकि अब वो नहीं खिलाएंगे क्योंकि मेरे हार्ट अनटर्डी है और कोरोना भी है। सो या तो गाइस अब गाइस आपको गाइस मिलते हैं घर पर, ठीक है। इस ऑफ वीडियो मैंने पापा से कन्विंस करा था, उन्होंने हाँ कह दिया है। तो गाइस आज मैं घर जाके खाऊंगा यम्मी यम्मी खिचड़ी जो कि मेरे को बहुत पसंद है। उस पर मैं लगाऊंगा घी और बटर और गाइस मैं खाऊंगा चम्मच से, और साथ ही साथ में मैं अपना YouTube देखूंगा देखते देखते। ये गाइस सबसे मेरा बेस्ट डिनर हो जाएगा आज रात का। और गाइस आपको भी गाइस खानी चाहिए क्योंकि गाइस वो हेल्दी होता है। ये तो गाइस ये क्या अभी गाइस एक चीज़ फनी चीज़ हैपन हुई है गाइस, जो मेरी मम्मी ने, मैंने अपना स्कूटर पकड़ा था रिकॉर्डिंग के लिए, उनको कुछ भी कैरी करना अच्छा ही लगता है। तो गाइस अब मैं आपको गाइस दिखाता हूँ उनकी मम्मी मम्मी इनका एक्सप्रेशन कुछ ज़्यादा ही खतरनाक है, मेरे को लग रहा है आज खिचड़ी नहीं मिलेगी। तो मैं कुछ ज़्यादा छिड़कानी नहीं करता हूँ, इनका मूड ठीक हो जाएगा। तो बस मिली है छोटी सी चॉकलेट। हाँ तो बस अभी गैस हम लोग घर जाके खिचड़ी खाएंगे। तो अभी मैं इसी से काम चलाऊँगा क्योंकि मेरी फेवरेट है, पर फिर भी मैं खा लेता हूँ। बहुत टेस्टी है, ये खिचड़ी से भी टेस्टी है। गाइस ये मैसेज आया कि गो बैक टू होम। तो गाइस हम लोग गए राइट अवे गाइस, चल ही रहे हैं। अब आप भी गाइस वो नहीं गाइस, वो रेड कलर की जो गाड़ी है वो हमारी ही है। तो चले यहाँ। तो गाइस मैं आपको अपनी बैग वो क्या कहते हैं बाय इंट्रो बताना तो भूल ही गया। तो चलेगा यार तक बस वीडियो के तक काफी है। होप यू एंजॉयड, मेक श्योर टू लीव अ लाइक, सब्सक्राइब इन नेक्स्ट 5 seconds। टेक केयर एंड बाय बाय।